कैसा गया दिन बेटा? बहुत सारी पढ़ाई किए, बहुत सारे मस्ती किए, बहुत सारी बातें किए। मम्मी थोड़ा थोड़ा गला दुख रहा, खांसी भी आ रहा है। अरे कैसे? बेटा कोई बात नहीं, आगे से कभी खांसी हो ना तो ये वाली पिल्स लेना, ठीक है? हाँ। अगली बार आपके बच्चे को कभी भी खांसी हो तो उसे खोगो पिल्स दीजिए। इसमें शुगर भी नहीं है और मेंथॉल भी नहीं है और 15 हर्ब्स की पावर है। तो अगली बार खोगो पिल्स।